अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ज़ुबैर समगल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से ठीक हूँ। आज जिस वीडियो में मैं रिएक्ट करने वाला हूँ उसका टाइटल है फतेह टू मल्टीपल रॉकेट लॉन्च सिस्टम इन सऊदी अरेबिया वर्ल्ड्स डिफेंस शो। पाकिस्तानी कोई फतेह टू जो मिज़ाइल है पाकिस्तान ने जो लॉन्च किया है वो एयर शो हो रहा है सऊदी अरेबिया में, तो वहाँ पे उसकी नुमाइश की जाएगी और वहाँ पे सेल करने के लिए रखा जाएगा। तो गाइज़ इसके बारे में थोड़ी वीडियो है, तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं बगैर टाइम वेस्ट किए और देखते हैं इसके बारे में क्या इन्फॉर्मेशन है। तो मिलते हैं वीडियो के अंदर ही। मेरा नाम असद कमाल है। हम GIDS के स्टैंड पे हैं। ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस, ये पाकिस्तान की नंबर 1 डिफेंस कंपनी है। इस वक्त हम वर्ल्ड डिफेंस शो में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और जो मेजर प्रोडक्ट्स हम यहाँ पे डिस्प्ले कर रहे हैं वो हम आपको दिखाते हैं। फतह 2 हमने जी लॉन्च किया है, इस वक्त इसके चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने लॉन्च किया है। और फतह 2 की खास बात यह है कि ये 90 किलोमीटर तक जो है वो 290 किलोमीटर तक जो हम लॉन्च करते हैं ये अपर हेमिस्फीयर में जाता है। इसका जो नीचे प्रोपल्शन रॉकेट है वो गिर जाता है और अगला जो फ्लाइट व्हीकल है वो निकल के सुपरसोनिक स्पीड से नीचे आता है और दुश्मनों को टारगेट करता है। इसको डिटेक्ट करना भी बहुत मुश्किल है और इसको तबाह करना भी। कमाल की न्यूज़ है यार, इसको तबाह करना और वो जो कहते हैं हाईजैक करना भी मुश्किल है। हाईजैक कहते हैं, रक्षा कहते हैं, जो रडार के अंदर आता है। This is the future. Revolution. This is the future. गाइस वीडियो आपने देखी, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप ना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।